प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अगर ये वीडियो देखें, क्या संदेश देना चाहेंगे, क्या कहना चाहेंगे एक नागरिक के तौर पर आप प्रधानमंत्री से? मैं तो हमेशा सोचता हूँ कि वो अपने देश के और पार्टी के दूरगामी हित को देख पाएंगे, और अगर देख पाएँ तो दूरगामी हित इसी में है कि वो जनता की आवाज़ सुने, संवेदनशील हों और कठोर न हों। राजनीति लोकतंत्र में कठोरता से नहीं, नरम दिली से चलती। मिले हैं कभी उनसे? जी नहीं।